हेलो एवरीवन, मेरा नाम है सोमिल और इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग अपनी टाइपिंग स्पीड काफ़ी तेज कर सकते हो और कैसे आप लोग चेक कर सकते हो कि आपकी टाइपिंग स्पीड अभी कितनी है। और सिर्फ इतना ही नहीं, इस वीडियो में मैं आपको कुछ टाइपिंग शॉर्टकट्स भी बताने वाला हूं जो आपकी टाइपिंग करते हैं काफ़ी स्पीड आपकी तेज कर देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यार बात करते हैं कि सबसे पहले आपकी टाइपिंग स्पीड तेज कैसे होगी। तो अभी आप जो नॉर्मली टाइप करते होंगे आप सिर्फ 2 फिंगर से करते होंगे, आपके राइट और लेफ्ट हैंड की इंडेक्स फिंगर से आप सिर्फ टाइपिंग करते होंगे। लेकिन अगर आपको टाइपिंग स्पीड तेज करनी है तो उसके लिए आपको सीखनी पड़ेगी टच टाइपिंग। अभी टच टाइपिंग क्या होता है? टच टाइपिंग बेसिकली एक टाइपिंग करने का वो तरीका है जिससे कि आप अपनी सारे फिंगर्स का यूज़ करके टाइपिंग कर सकते हो। अब ये टच टाइपिंग सीखें कहाँ से? तो उसके लिए मैं आपको एक वेबसाइट पे ले चलता हूँ, वहाँ से आपको वो पूरा कोर्स करना होगा और वो वेबसाइट फ्री है। सबसे अच्छी बात है कि वो वेबसाइट बिल्कुल फ्री है और मैंने भी वहीं से सीखी है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ वो वेबसाइट। उस वेबसाइट का नाम है typingclub.com। तो हम इस वेबसाइट पे आ गए हैं। अब आप इसमें देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे काफ़ी सारे लेक्चर्स हैं। टोटल यहाँ पे लेक्चर्स की अगर बात करें तो बहुत सारे लेक्चर्स हैं। टोटल 651 लेक्चर्स हैं। आपको ज़रूरी नहीं है कि आपके 651 लेक्चर्स पूरे करो। एक बार आपको पता चल जाएगी कौन सी कीज़ पे कौन सी फिंगर रखनी है तो आप लोग खुद से भी प्रैक्टिस कर पाओगे। तो आपको यहाँ पे काफ़ी सारे लेवल्स या फिर कह लो लेक्चर्स मिलेंगे। तो सबसे इसमें वीडियोज़ लेक्चर्स हैं और कुछ आपको इसमें खुद करके दिखाने हैं। जैसे पहले लेक्चर पे अगर मैं क्लिक करूँ तो इसमें आपको ये थोड़ा इंट्रोडक्शन देंगे कि टच टाइपिंग क्या होती है, कैसे होती है। तो आप यहाँ से पूरी चीज़ सीख सकते हो। काफ़ी ईजिली आपको सिखा देंगे। आपको बस ये प्रैक्टिस करते जानी है रोज। अच्छा, अब बात करते हैं कि अभी टाइपिंग स्पीड कैसे चेक करें कि अभी आपकी टाइपिंग स्पीड कितनी है। तो उसके लिए आपको सिंपली गूगल पे जाना है और यहाँ पे सर्च मारना है टाइपिंग टेस्ट। अब यहाँ पे काफ़ी सारी वेबसाइट्स आ जाएंगी। तो मैं आपको जो वेबसाइट सजेस्ट करूँगा वो ये वाली करूँगा, स्पीड टाइपिंग ऑनलाइन, क्योंकि ये वाली वेबसाइट मुझे पर्सनली काफ़ी सही लगी। तो यहाँ पे आ जाते हैं। अब यहाँ पे आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आपको टाइपिंग करनी होगी। वर्ड्स आपको सामने दिख रहे हैं, इन पे आपको टाइप करना होगा और फिर आपकी टाइपिंग की स्पीड आपको सामने दिख जाएगी। तो मैं आपको करके दिखाता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरी टाइपिंग स्पीड आ चुकी है। मेरी टाइपिंग स्पीड है 61 वर्ड पर मिनट। तो हाँ, टाइपिंग स्पीड की जो यूनिट होती है नापने की वो होती है वर्ड पर मिनट की। आप 1 मिनट में कितने वर्ड लिख पाते हो। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हो कि अभी आपकी टाइपिंग स्पीड कितनी है। अगर आप नॉर्मली लोगों की तरह टाइपिंग करते होंगे, मतलब कि सिर्फ अपनी 2 फिंगर्स के साथ टाइप करते होंगे, तो आपकी टाइपिंग स्पीड लगभग 20 से 30 वर्ड पर मिनट के आसपास होगी। तो यहाँ पे आपने देखा कि आप कैसे अपनी टाइपिंग स्पीड चेक कर सकते हो। अब अगर आपने टच टाइपिंग सीख ली होगी तो फिर मैं आपको कुछ गेम्स भी दिखा देता हूँ, कुछ टाइपिंग के गेम्स जो आपको टाइपिंग प्रैक्टिस भी हो जाएगी आपकी उनसे और आपको मज़ा भी आएगा। तो आपको सिंपली जाना है गूगल पे ही और आपको यहाँ पे टाइप कर देना है टाइपिंग रस। अब आप देख सकते हैं पहली वाली जो वेबसाइट है आपको उस पर क्लिक करना है लिंक पे और यहाँ पे आपको एक टाइपिंग रस नाम का गेम दिखेगा। तो अगर आप स्टार्ट रेस क्लिक करोगे आपको पहले यहाँ पे अपना नाम या फिर पहले आपको यहाँ पे साइन अप करना पड़ेगा। तो मैं साइन अप विद गूगल कर देता हूँ। अब आप यहाँ पे रेस स्टार्ट कर सकते हो। आप देख सकते हो कि यहाँ पे आपकी जो रेस है वो स्टार्ट हो जाएगी। आपको और गेम्स एक्सप्लोर करने हैं तो फिर मैं आपको दिखा देता हूँ। आप सिंपली यहाँ पे लिखना है
टाइपिंग गेम्स, और यहाँ पे काफ़ी सारे गेम्स आ जाएंगे जो कि आप खेल सकते हो। वो आपकी मर्ज़ी, आप कोई सा भी गेम चूज़ करो। तो अब आपने सीख लिया कि टच टाइपिंग को सीखना कहाँ पे है, आपको अपनी टाइपिंग टेस्ट कहाँ पे करनी है, कि अभी आपकी टाइपिंग की स्पीड कितनी है, आपको कहाँ तक ले जानी है, वो भी आपको पता चल गया है। तो अब मैं आपको बता देता हूँ कुछ शॉर्टकट कीज़ जो कि आपकी टाइपिंग में काफ़ी हेल्प आएंगे, आपकी टाइपिंग स्पीड को काफ़ी तेज़ कर देंगी। तो मैं आ चुका हूँ नोटपैड पे और मैंने यहाँ पे एक पैराग्राफ कॉपी कर लिया है। तो सबसे पहली जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो है कंट्रोल प्लस बैक स्पेस। इससे क्या हुआ, फॉर एग्जांपल यहाँ पे वर्ड्स लिखा है, अगर मुझे पूरा एक ही बार में इसको बैक स्पेस अगर आप करोगे तो आपको ऐसे कई बार बैक स्पेस बटन दबाना पड़ेगा। लेकिन अगर आपको ये वर्ड एक ही बार में हटा देना है तो आपको सिंपली यहाँ पे कर्सर ले जाना है और आपको कंट्रोल प्लस बैक स्पेस दबाना है और ये पूरा वर्ड एक ही बार में हट जाएगा। तो ये चीज़, ये कुछ शॉर्टकट कीज आपकी टाइपिंग स्पीड को काफ़ी तेज़ कर देंगी। अब जो दूसरी ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूँ वो ये है कि आपको मान लो ये पूरी लाइन एक ही बार में हटानी है, ये पूरी लाइन। तो आपको क्या करना होगा, आपको इस लाइन के सबसे एंड में आ जाना है, आपको दबाना है शिफ्ट और फंक्शन की और लेफ्ट साइड की एरो की आपको दबानी है और ये पूरा एक ही बार में सिलेक्ट हो जाएगा और बस एक बैक स्पेस आपको दबाना है और ये पूरी लाइन एक ही बार में हट जाएगी। तीसरी ट्रिक जो है वो ये है कि आप सेलेक्ट कर सकते हो सिर्फ अपने कीबोर्ड की हेल्प से, आपको अपने माउस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो वो आप कैसे करोगे, फॉर एग्जांपल आपको यहाँ प्रिसाइज से लेके आपको यहाँ पे देर तक सिलेक्ट करना है अपनी कीबोर्ड की हेल्प से। तो वो आप कैसे करोगे, आपको शिफ्ट दबाना है और एरो की दबानी है जिस तरफ भी आपको सिलेक्ट करना हो। फॉर एग्जांपल मुझे इस तरफ सेलेक्ट करना है तो इधर ही सिलेक्ट होता चले जाएगा। आप कंट्रोल दबा के भी शिफ्ट दबा के भी कर सकते हो, ये एक एक वर्ड पूरा सिलेक्ट होता जाएगा। तो आपको नीचे देर तक सिलेक्ट करना था तो ये बहुत ईजिली आप ऐसे कर पाओगे। अच्छा, एक और काफ़ी इंपॉर्टेंट ट्रिक है, फॉर एग्जांपल यहाँ प्रिसाइज जो लिखा है आपको इस वर्ड के लेफ्ट साइड में जंप करना है। तो आप सिंपली क्या करते हो, लेफ्ट साइड की एरो की दबा के आप यहाँ पे आते हो। लेकिन इसको काफ़ी जल्दी करने के लिए आपको क्या करना होगा, कंट्रोल प्लस लेफ्ट एरो की दबानी होगी, तो आप एक ही बार में यहाँ पे आ जाओगे। आपको फिर से राइट साइड जाना है तो कंट्रोल प्लस राइट एरो की दबा दो और आप फिर से यहाँ पे आ जाओगे। तो ये थे कुछ ट्रिक्स जो आपकी टाइपिंग स्पीड तेज कर देंगी। तो गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। जब तक आप सभी अपनी टाइपिंग स्पीड को चेक करें कि कितनी है और कमेंट में बताएं कि आप सभी की टाइपिंग स्पीड कितनी है और अपना गोल ही बता करते हैं कि आपको कितनी टाइपिंग स्पीड चाहिए। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी अमेजिंग टेक वीडियोस देखने के लिए।